वो गाड़ी थोड़ी जान दी आस्ता ये कुछ कर रहा है। रुक जा ये तो कोई भलो कर रहा है। हाँ ये तो बाकी और ये को जहाँ गाड़ी थी ना हूँ तो खड़ो चंगो लेफ्ट से निकाल लेना बस वो लेफ्ट से निकाल लियो लेफ्ट भी ऐसे सो ये देख के दोनों गांधो भी चंगो फटो पड़ो अल्लाह भलो करे जो बेचारो ये यूई है मैंने कहा यूई है टाइम लगी ठहर ये देख के खड्डा तुम्हारा कहाँ से बोलने लगा? नहीं खड्डो है ही बहुत बड़ो ही जो अब जहाँ से निकली है ना गाड़ी पूरा गोटा से भी नीचे खड्डा है।